गुड मॉर्निंग गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग जा रहे हैं संडे राइड पे ऑन द स्ट्रीट रोड एंड इसका मैंने नाम रखा है रेवन। सो दिस विल बी माय ऑफिशियल संडे राइड टाइप्स। तो आई होप यू एंजॉय इट। चाय हो गया, डॉगीज को बिस्किट खिला दिया एंड नाउ आई विल बी गोइंग टू द बख्तियारपुर का जो टोल है, हाँ उसके ऊपर जाना है एंड वहाँ पे वेट करना है। तो मैंने इसका जो एग्जॉस्ट, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आ जाएगा। एंड ये इसका जो एग्जॉस्ट था उसका मैंने 3 प्लेट्स निकाल दिए थे एंड वो द नॉइज़ जो इसका आवाज़ आ रहा था दैट वाज अ लिटिल टू बेसी एंड अभी इट्स साउंडिंग मच बेटर एंड प्रीटी लाउड टू। सो उसमें क्या हो रहा था कि आवाज़ बहुत ज़्यादा फट के आ रहा था एंड जो बैकफायर्स हो रहे थे वो भी बहुत बड़े हुए थे। गर्मी बहुत है एंड मैं जैकेट पहना हूँ तो मौत आ रही है मुझको। बाय द वे आई एम वेयरिंग एयर GT3 राइनॉक्स का है। गर्मी लग रही है मुझको बट कंपैरेटिवली टू अदर जैकेट्स इसका वेंटिलेशन काफ़ी अच्छा है एंड इट्स ओनली फॉर 5750। प्रीटी गुड। अब मुझे चेस्ट सपोर्ट नहीं मिला है। आई वाज थिंकिंग अबाउट गेटिंग द अर्बन क्योंकि वो 1000 रुपये ज़्यादा महंगा था बट दैट वाज़न्ट अवेलेबल इन माई साइज़। तो मैंने ये वाला लिया है। इसमें बस आपको वही चेस्ट प्रोटेक्शन कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा बट यू डू गेट इट बैक, आपको बैक के लिए मिलता है एंड इट लुक्स प्रीटी रफ। मैं ये रास्ता क्रॉस करके पहुंचता हूँ बख्तियारपुर के जो टोल बूथ है वहाँ पे एंड हम लोग वहाँ पे मिलते हैं। ये बख्तियारपुर का टोल बूथ एंड फ़नी स्टोरी, मुझको पहले बिल्कुल आइडिया नहीं था कि बाइक्स का टोल नहीं लगता है। सो द फर्स्ट टाइम ऋषभ एंड ऑल गॉट मी, मैं अपने एक्सपल्स पे आया था तो एक शॉक कि हम लोग को नहीं देना पड़ता है। एंड यहाँ से जब हम लोग जा रहे थे वाराणसी, वहाँ पे एक टोल बूथ आया था। सो वहाँ पे भी आई वाज लाइक रियली हैप्पी कि नहीं देना पड़ता है हम लोग को। बाय द वे ऑल्सो अगर आप बख्तियारपुर नहीं आए एंड you're interested in superbikes and anything like people who ride और आपको you want to meet them, you want to ask them things, बहुत अच्छे लोग रहते हैं एंड बहुत खुश भी होते हैं जब कोई पूछता है बाइक के बारे में। So come to बख्तियारपुर on Sundays morning at like this time only and you'll have a fun time. So अब हम लोग ये क्रॉस करके I will just stop over there and ऋषभ भैया लोग का वेट करूँगा मैं। Alright guys, so this is the lineup and BMW S1000 RR है, Ninja 1000 है, 2 Ninja 1000 है शायद एंड बहुत ज़्यादा क्रेजी लाइनअप है। इतने सारे सुपर बाइक देख के मन अजीब सा खुश हो जाता है, अजीब नहीं अलग सा खुश हो जाता है एंड आई रियली होप कि आप लोग सबको अपना सपना, जो भी आप सपना है आपका बाइक वो आपको मिले।
सो गाइस ये एक पैच आता है जो बहुत अचानक से ही आ जाता है। मैं बहुत देर से खोज रहा था इस पैच को, बट अगर आप हाई स्पीड पे यहाँ पे आइएगा बहुत चांसेस है स्लिप होने के, क्योंकि मेरा जो बैक वाला टायर है वो खुद ही ऐसे ऐसे जा रहे हैं अभी। इस वाले रोड पे जब आप आइएगा संभल के चलाइएगा। एंड आउच, बहुत ज़्यादा खड्डे हैं यहाँ पे। एंड मैं 4th गियर में, थर्ड पे ठीक है। स्कॉर्पियो वाले आराम से निकल गए। Alright guys, so ये लाइनअप है। That's a Ninja 1000, Z900, ZX10R, BMW 1000 RR, Hayabusa, मेरी Street Rod, Street 750 and the Softail Lowrider. So ये हम लोग आए हुए हैं होटल महाविहार में एंड विंड ब्लास्ट बहुत ज़्यादा ज़ोर से पड़ता है मुझको। सो जैकेट भी पूरी भीग गई है एंड गंद भी बहुत ज़्यादा मचा है। सो जैकेट पूरा पीछे से गंदा हो गया। ऑलराइट गाइस, सो हम लोग का राइड हैज़ फाइनली कम टू एन एंड। बहुत धूप हो गई है एंड जैकेट वैसे रोड पे बहुत अच्छे से काम किया है। व्हेन आई वाज ऑन द हाईवे जब पहनते हो तब थोड़ी गर्मी लगती है एंड आई रियली एंजॉयड। बहुत कुछ सीखने को मिला है। दे आर ऑल रियली एक्सपीरियंस राइडर्स। वाला था आवाज़ को फील पर होना था तो हम लोग रुके थे एंड ऋषभ भी दिख नहीं रहे। बहुत गड्ढे, बहुत ज़्यादा गड्ढे। तो गाइस बहुत वहाँ पे बातें हो रही थी एंड वन ऑफ देम वाज कि जो बाइक्स के बीच में डिस्क्रिमिनेशन होता है दैट शुडंट बी देयर, क्योंकि किसी का लेट्स से R15 और मे बी जैसे मेरे लिए मेरा एक्सपल्स इज इक्विवेलेंट टू एनी अदर बाइक दैट आई विल एवर हैव। So I'm probably never going to sell it, but it's about the love you have with the bike and doesn't matter आप कौन सा बाइक चलाते हैं।